अगर कभी किसी का एमआरआई हुआ हो तो वो तेज, लगभग डरा देने वाली आवाज तो याद ही होगी। खैर, ऐसा अनुभव करने वाले अकेले नहीं हैं। आज हम इसी शोर के पीछे की दिलचस्प साइंस को समझने वाले हैं। तो चलिए सीधे इस गुत्थी को सुलझाते हैं। तो सबसे पहली बात, जैसे ही कोई उस सुरंग जैसी मशीन में लेटता है, वो आवाज शुरू हो जाती है। ऐसी लगती है जैसे किसी अस्पताल में नहीं, बल्कि किसी कंस्ट्रक्शन साइट पर आ गए हो। पर मजे की बात यह है कि ये जो शोर है, ये असल में एक बहुत ही कमाल की मेडिकल प्रोसेस का साउंड ट्रैक है। और ये कोई हल्की फुल्की आवाज नहीं होती, मतलब इतनी तेज होती है कि मरीजों को सुनने की शक्ति को बचाने के लिए ईयर प्लग्स या हेडफोन्स दिए जाते हैं। तो सवाल ये है कि आखिर उस मशीन के अंदर ऐसा क्या हो रहा है जो इतना शोर मचा रहा है। ओके, तो चलिए अब इसकी तह तक चलते हैं। इस शोर का एक बहुत ही सीधा साधा फिजिकल कारण है। तो पहले हिस्से में हम इसी मैकेनिकल विलन से मिलते हैं। तो ये जो सारा शोर है ना, इसके पीछे हैं ग्रेडियंट कॉइल्स। इनको ऐसे समझिए कि ये स्कैनर के अंदर लगी बहुत बड़ी बड़ी पावरफुल इलेक्ट्रोमैग्नेट्स हैं। यही इस पूरे प्रोसेस के हीरो हैं, और हाँ, यही इस शोर की असली वजह भी। तो देखिए होता क्या है। बॉडी की एकदम डिटेल्ड इमेज बनाने के लिए इन ग्रेडियंट कॉइल्स को बहुत तेजी से, मतलब 1 सेकंड में हजारों बार ऑन और ऑफ होना पड़ता है। अब जब इतनी तेजी से ये स्विचिंग होती है, तो मशीन के फिजिकल पार्ट्स में छोटे छोटे लेकिन बहुत मजबूत वाइब्रेशंस पैदा होते हैं। और बस यही वाइब्रेशंस हवा से होते हुए हमारे कानों तक उस ठक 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 की आवाज के रूप में पहुंचते हैं। तो अब ये तो पता चल गया कि आवाज कहाँ से आती है, लेकिन सवाल ये है कि ये शोर जरूरी क्यों है। चलिए अब दूसरे हिस्से में चलते हैं और समझते हैं कि ये सब एटम्स की तस्वीर खींचने से कैसे जुड़ा है। 70%, ये नंबर बहुत जरूरी है। क्यों? क्योंकि इंसान का शरीर लगभग इतना ही पानी से बना है, और यही एक छोटा सा बायोलॉजिकल फैक्ट है जिसकी वजह से एमआरआई टेक्नोलॉजी काम कर पाती है। देखिए, बात सिंपल है। क्योंकि शरीर में ज्यादातर पानी है, इसका मतलब हम हाइड्रोजन एटम से भरे हुए हैं। एमआरआई मशीन क्या करती है? वो एक बहुत बड़े मैग्नेट से इन सारे हाइड्रोजन एटम्स को एक लाइन में खड़ा कर देती है। फिर आते हैं हमारे वो शोर मचाने वाले दोस्त, ग्रेडियंट कॉइल्स। वो शरीर के छोटे छोटे हिस्सों में मैग्नेटिक फील्ड को तेजी से बदलकर इस लाइन को डिस्टर्ब कर देते हैं। और जैसे ही कॉइल्स बंद होती हैं, एटम्स वापस अपनी जगह पर आने लगते हैं और इस प्रोसेस में एक सिग्नल छोड़ते हैं। बस कंप्यूटर इसी सिग्नल को पकड़कर एक कमाल की डिटेल्ड तस्वीर बना देता है। वैसे इस टेक्नोलॉजी की हिस्ट्री भी बड़ी मजेदार है, खासकर इसके नाम की कहानी। तो चलिए तीसरे हिस्से में पता लगाते हैं कि ये न्यूक्लियर से एक आम नाम कैसे बन गया। ये जिस प्रिंसिपल पर काम करती है वो कोई नया नहीं है, करीब 100 साल पुराना है। 1930s में ही खोज लिया गया था। लेकिन हाँ, इस थ्योरी को एक असली काम करने वाली मशीन बनाने में कई दशक लग गए, और पहला ह्यूमन स्कैन जाकर हुआ 1977 में। और यहां एक मजेदार बात पता चलती है। एमआरआई का असली नाम पता है क्या था? न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। ऐसा इसलिए क्योंकि ये एटम के न्यूक्लियस यानी नाभिक के साथ काम करती है। लेकिन जैसे ही लोगों ने न्यूक्लियर शब्द सुना, वो डर गए। उन्हें लगा इसका लेना देना रेडिएशन या एटम बम से है। तो बस लोगों का डर दूर करने के लिए नाम से न्यूक्लियर हटा दिया गया, और ये बन गया मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग यानी एमआरआई। और इसी के साथ हम आते हैं अपने आखिरी हिस्से पर, जहां सारी खड़ियां जुड़ती हैं। हिस्सा 4, विज्ञान की आवाज। तो सबसे जरूरी बात जो समझने की है वो ये है कि वो जो हथौड़े जैसी तेज आवाज है, वो मशीन की कोई गड़बड़ी नहीं है। मशीन टूटने नहीं वाली है, बल्कि ये तो इस बात का संकेत है कि सब कुछ बिल्कुल वैसा ही काम कर रहा है जैसा उसे करना चाहिए। असल में ये सिर्फ शरीर के एटम्स की तस्वीर बनने की आवाज है। तो अगली बार जब कोई ये आवाज सुने, तो इसे एक परेशानी वाला शोर न समझें। इसे साइंस के एक कमाल के साउंड ट्रैक की तरह सोचें। एक ऐसी प्रोसेस की आवाज जो हमें इंसान के शरीर के अंदर ऐसे देखने का मौका देती है जैसा पहले कभी मुमकिन नहीं था। ये सच में देखने और हाँ, सुनने लायक भी एक नज़ारा है।